की उच्च ईंधन खपत का कारण पाया गया था। देखिए, मेरी कार वहीं खड़ी है जहां अभी है। इंजन आरपीएम पहले से ही प्रति मिनट 1000 ISO है। मुझे याद है जब यह कार नई थी, गति लगभग 7 या 800 आरपीएम है। यह प्रति किमी 5 लीटर पेट्रोल खपत करता था। अब यह 10 लीटर से ज्यादा तेल खा सकता है। क्या आप जानते हैं क्यों? दरअसल ये थ्रॉटल वाल्व गंदा होने की वजह से है। कुछ लोगों ने सुना तो कार को वर्कशॉप ले गए सफाई के लिए। ये बिल्कुल बेवकूफी है। वर्कशॉप जाकर थ्रॉटल साफ करने पर 3000 रुपए खर्च करना बहुत महंगा है। असल में थ्रॉटल वाल्व की सफाई बहुत आसान है, आप खुद कर सकते हैं। एक पैसा भी खर्च करने की जरूरत नहीं। वाह, थ्रॉटल वाल्व तिरछे शॉक बॉक्स के नीचे लगा है। पहले तिरछे शॉक बॉक्स को हटा दें। किसी टूल की जरूरत नहीं है, बस इसे हाथों से ऊपर खींच लें, फिर इसे एक तरफ रख दें। यह कार का थ्रॉटल वाल्व है। हे भगवान, इस थ्रॉटल वाल्व को देखो कितना गंदा है। अगर थ्रॉटल वाल्व बहुत गंदा हो तो यह हवा और ईंधन की मात्रा को प्रभावित करेगा। इससे ईंधन की खपत बढ़ जाएगी। अब हम इसे साफ करेंगे। पहले इग्निशन स्विच चालू करें। दूसरा, एक्सीलेटर पेडल दबाने के लिए एक ईंट रखें, इसे नीचे दबाए रखें। इस तरह थ्रॉटल वाल्व अपने आप खुल जाएगा। तीसरा, डिटर्जेंट की एक बोतल लें, इसे इस कपड़े पर स्प्रे करें। यह क्लीनर आप $1 में खरीद सकते हैं। स्प्रे करने के बाद कपड़े से